गाइस चेक करो रास्ता। अरे भाई, अरे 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 यार shit। तो वो देखो अपनी थंडर बीस्ट खड़ी है। कितनी अमेजिंग लग रही है यार। लेकिन मेरे पैर पे जो ना एकदम बहुत प्रेशर आया था भाई। कोई भी बाइक चलाता होगा, अगर कभी भी उससे बाइक झुकती होगी तो भाई उसे आइडिया ज़रूर होगा गाइस कि अगर बाइक किसी भी साइड झुक जाए ना तो प्रेशर बहुत आता है। ये तो अपनी KTM है और बाकी अपना जो बुलेट मैंने चला रहा था ना 350 क्लासिक, भाई जब वो एक दो बार झुकी है, क्योंकि उसमें अक्सर जो लोग चलाते होंगे बुलेट उनको ये आइडिया होगा जैसे जिसकी ग्राउंड क्लियरेंस जो है ना बहुत कम, और जब मैं चढ़ाऊँगा ना वहाँ से तो ये पक्का टकराएगी ज़मीन, इसलिए मैं नहीं चढ़ाने वाला हूँ। तो यहीं से चढ़ाता हूँ। गाइस चेक करो सामने का सीन। चलो यहाँ पर एक बार और आवाज़ सुनना फ्रेंड्स, ठीक है, अपनी थंडर बीस्ट की। एक बार न्यूट्रल करके सुनाता हूँ गाइस आप लोगों को। गाइस वेलकम वंस अगेन दोस्तों। तो ये खड़ी अपनी थंडर बीस्ट, चेक करो एकदम अमेजिंग लग रही है ना। फुल स्पोर्ट्स मोड में खड़ी है, एकदम स्पोर्ट्स व्यू में है ना। चलो भाई अब की लगाते हैं अपनी इसमें। तो चलो अब आगे का मोटो ब्लॉग बनाते हैं अब चल के। अब मैं जिस जगह पे जाने वाला हूँ उस जगह पे हम लोग जा चुके थे, बट फिर चलते हैं अपनी थंडर बीस्ट के साथ। वो अपने ब्लैक थंडर के साथ गया था और हम समीर भाई भी गए थे SR पेट्र ब्लॉग्स। तो आज इस वाली जगह पे चलते हैं। बस आई होप कि पानी ना भरा हो, वरना मैं नहीं जाने वाला हूँ यार, सीरियसली यार पानी ना भरा हो। आवाज़ चेक करना गाइस। चेक करो गाइस, ये वाले मेरे हिसाब से भाई ये वाली जो है ना स्लाइड इसलिए ही बना दी गई होगी क्योंकि यहाँ अक्सर पानी भर जाता है, और पानी भरने की वजह से ये वाली ऊंची वाली स्लाइड बनाई हुई। चलो यहाँ पर एक बार और आवाज़ सुनना फ्रेंड्स, ठीक है, अपनी थंडर बीस्ट की। एक बार न्यूट्रल करके सुनाता हूँ गाइस आप लोगों को। एक बार और चेक करो गाइस। बस बस इससे ज़्यादा थ्रोटल नहीं देने वाला हूँ मैं। तो हम लोग थोड़ी सी यहाँ पे शरारत करते हैं, मतलब शरारत नहीं है, मतलब हम लोग इसके बजाय यहाँ से निकालने वाले बाइक तो ट्राई करते हैं। चलो भाई गाइस चेक करो सामने का सीन, रोड आ गया। सो कैसा लगा गाइस? मुझे तो बहुत अमेजिंग लगा। तो ये वाला जो है ना एरिया हम लोग अभी पार करके आए हैं पूरा, और इस साइड मतलब रिवर है और ऊपर जो है ना रेलवे ट्रैक है इसके, इस वजह से वो रेलवे ट्रैक इसके ऊपर से होता हुआ जाता है और ये डाउन में है।
और बाकी के सब जो है ना खेत है आसपास। यहाँ पर हम और समीर भाई जो है ना आ चुके हैं पहले, लेकिन आज मैं अकेला आया हूँ और वो भी थंडर बीस्ट के साथ फर्स्ट टाइम। अब मैं जो है ना नीचे जाने वाला हूँ उधर, और देखना भी कितना मज़ा आता है नीचे। वो भी मैं पहली बार जा रहा हूँ, देखता हूँ कैसा लगता है नीचे। रास्ता तो है और उसके बाद फिर हम लोग चलेंगे उधर, देखते हैं उधर चल के। तो चलो गाइस, यहाँ से हम लोग नीचे उतारने वाले हैं अपनी थंडर बीस्ट को। ये देखो, एक काम करता हूँ, इधर नहीं जाता हूँ, इधर बाद में देखता हूँ, पहले इधर चलता हूँ। ये वाली जगह चैलेंजिंग लग रही है बहुत, इधर से उतारते तो और मज़ा आ जाता, पर कोई नहीं। तो गाइस चेक करो, अपनी थंडर बीस्ट का हीटिंग फैन चलने लगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा थ्रोटल कर दिया हम लोगों ने। ओके, ये कांटे जो है ना इनसे थोड़ा सा बच के निकलते हैं। अभी आगे और हैं। गाइस चेक करो रास्ता। अरे भाई, अरे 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 यार, शिट। बच गई गाइस, वरना भी ये चला जाता। ऐसा ही लगा तो इसी के लिए ही है। बच गया यार बहुत। अभी आगे ले जाऊंगे नहीं, बस ज़्यादा आगे नहीं ले जा रहा हूँ, यहीं लगा देता हूँ बस। यार मैं इधर आ गया यार, चल नहीं पाई भाई ज़मीन पे, ये एकदम पैर पे झुक गई। फर्स्ट टाइम तो भाई ये जगह है ना, इस वजह से चढ़ाने के चक्कर में देखो डिल्ले पड़ा है ये देखो। आगे तो मैं नहीं ले आने वाला, बच के। वैसे मेरी लगी भी नहीं ज़्यादा, थोड़ा सा है ना पैर पे प्रेशर आया बस बाइक का। और गाइस चेक करो सीन, कितना अमेजिंग लग रहा है यार। तो वो देखो अपनी थंडर बीस्ट खड़ी है कितनी अमेजिंग लग रही है यार। मेरे ख्याल से शायद ये भी रास्ता है, ये वाला पूरा किनारे किनारे होते हुए जा रहा है जो, बट उस पर बाइक इतनी आसानी से नहीं जा पाएगी, इसलिए बेकार ही है अभी। वरना पता चले सीधा बाइक ले गए नीचे और टूट फूट जाएगी सब। अपनी थंडर बीस्ट ऐसा नहीं करने वाला हूँ मैं इसके साथ। अच्छा, हम लोग इधर तो आ गए, बट इधर का रास्ता तो मैंने देख लिया, इधर से। ये वाला रास्ता किधर से, एक बार देखते हैं। हाँ शायद ये इधर से ही है, शायद वहीं से ही था जहाँ से हम लोग आए ना। भाई ये पत्थर जो है ना बहुत टेढ़े मेढ़े होते एकदम। यहीं खड़ा रहता हूँ, नीचे ऊपर नहीं चढ़ता हूँ, बहुत आराम से उतरता हूँ यहाँ पे। क्योंकि गाइस मैं हेलमेट भी लगाया हूँ ना, तो इतना व्यू नहीं मिलता आसपास का, इसलिए बहुत देख के चलना पड़ता है। चलो चेक करो गाइस अपनी थंडर बीस्ट, एकदम अमेजिंग लग रही है ना। अब शीशे वीशे इसके खोल के मिरर, ये देखो भाई कल ही धुलवाई थी चेक करो गाइस, कल ही धुलवाई थी कल आज मैं ले आया हूँ बहुत ज़्यादा ही मिट्टी वाली जगह पर फिर से। थंडर बीस्ट कह रही हुई यार, कल क्यों धुलवाया था फिर, जब आज गंदी जगह पे ही लाना था। चलो यार इधर मैं चलता हूँ, अब इधर से छोड़ो इधर।
थंडर बीस्ट को स्टार्ट करते हो, यहाँ से निकलते हैं, वो भी बहुत आराम से। हाँ भाई स्टैंड अप, हट जाओ पहले सही से। बस अब मुझे कैसे निकालनी है अपनी बाइक, चलो आगे से मोड़ के देखता हूँ। बस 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 बस। आराम से भाई, आराम से थंडर बीस्ट, आराम से, बहुत आराम से, बहुत आराम से यार, बहुत आराम से। ओके चल भाई निकल गए, ठीक है। अरे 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 शिट यार, काटे यार, बच के। हेलमेट लगाता मुझे, और मैंने शीशा भी नहीं चढ़ा रखा है हेलमेट का, चेक करो गाइस, देखना शीशा भी नहीं चढ़ा रखा मैंने इसको, क्योंकि शीशा चढ़ाता हूँ ना एकदम, मेरा ब्लैक वाला शीशा है, तो अभी यहाँ पे मैं नहीं चढ़ा रहा हूँ, मैं इसको ऐसे ही रखा हुआ हूँ। बच गए भी कांटे जो है ना, चलो आराम से निकलता हूँ अब देख के। बट कुछ भी कहो यार, आज मज़ा आ गया, बट मज़ा जो है ना थोड़ा सा ख़राब हो जाता अगर अपनी थंडर बीस्ट गिर जाती। 2 बार बच गई है भाई, 2 बार, क्या है भाई, क्या बात है। शिट यार, अरे यार, यार ये सब इसके नाम है, निकालो पहले आगे। अब इधर क्या दिक्कत हुई, टायर कहीं पे घूम रहा था, बार बार आगे नहीं बढ़ रहा था। बहुत स्लिपरी है उधर, बहुत स्लिपरी था, इस वजह से टायर घूम रहा था, आगे भी नहीं बढ़ रहा था। कांटे भी थे उधर, मेरे हाथ पे लग रहे थे। और शीशा सही देखो गाइस, कूलिंग फैन भी चलने लगा है, बहुत हीट कर गई थंडर बीस्ट। क्या करूं, यहाँ से चढ़ाऊं क्या, ट्राई मारूं क्या गाइस? मेरे तो समझ में नहीं आ रहा इधर से चढ़ाऊं कि नहीं। मैं सीरियसली बताऊं, मैं नहीं चढ़ाने वाला हूँ, क्योंकि उसका ग्राउंड क्लियरेंस बहुत कम है। जिसकी ग्राउंड क्लियरेंस जो है ना बहुत कम है, और जब मैं चढ़ाऊंगा ना वहाँ से तो ये पक्का टकराएगी ज़मीन, इसलिए मैं नहीं चढ़ाने वाला हूँ। तो यहीं से चढ़ाता हूँ, चेक करो गाइस। यस दैट्स अमेजिंग भाई, मज़ा आ गया। चलो थोड़ी सी पकाते हैं। यस चेक इट गाइस, ओके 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 भाई, मिरर सही कर लेता हूँ। ठीक है भाई, लोग कहते हो कि इसे बहुत मज़ा आता है मोटो ब्लॉग में, मेरे साथ आओ यार, जब ऐसी राइड जगह पर राइड करने चलते हैं ना तो लिटरली बहुत मज़ा आता है, थोड़ा नहीं बहुत मज़ा आता है। अब मेरा मन कर रहा है बाइक यहाँ से उतारूँ और उधर ले जाऊँ, लेकिन पता है मैं ऐसा करने वाला नहीं हूँ बिल्कुल भी। इतना ही ठीक है भाई, ज़्यादा मत मज़े लो। बाइक इधर ही खड़ी कर लूँ।
और गाइस यहाँ का सीन जो है ना चेक करो, देखो वो जा रही ट्रेन, आप लोगों को मैं दिखाऊँ जूम करके, वो देखो इस इधर की जो है ना सीन्स बहुत अमेजिंग लगते हैं आप लोगों को। देखो अब दिखा होगा आप लोगों को, ये दिख रही है आपको वो ट्रेन जा रही है ना, बहुत अमेजिंग लगता है भाई। चेक करो सीन। और हम लोग अभी उधर से आए जस्ट वो उस जगह से, और ये खड़ी है अपनी थंडर बीस्ट विद आवर हेलमेट। एक बार फिर से चेक करो यार, इधर तो बहुत ही प्यारी लग रही है अपनी थंडर बीस्ट, है ना गाइस? कमेंट करके बताना प्यारी लग रही है कि नहीं। आप चेक करो गाइस, एकदम जेड प्लस लग रही है बहुत सीरियसली बहुत अमेजिंग लग रही है बाइक इधर के सीन के साथ। ये देखो गाइस, आई होप गाइस वीडियो बहुत अमेजिंग रही यार। आज बहुत मेहनत हो गई उधर जो हम लोग आए हैं ना उस साइड से, और जो मतलब इस जो हम लोग नीचे से आए थे ना, रेलवे ट्रैक के जो जा रहा है ना उसके हम लोग नीचे से होते हुए आए। मैंने वहाँ पे थ्रोटलिंग भी की, बहुत मज़ा आया उधर। और हम लोग इसके इस साइड भी गए थे रेलवे ट्रैक के पास जाने के लिए। वहाँ पे जाते टाइम यार मतलब बाइक ना दो बार बच गई, दो बार बची बाइक गिरने से बाइक। और बाकी का मेरे पैर ठीक है, लगी नहीं क्योंकि मैंने बचा ली थी यार। बस बहुत गंदा सीन हो जाता है यार, गिर जाती है आज बाइक तो यहाँ पर ज़रूर डैमेज आता है कुछ ना कुछ इस जगह पे। बट कोई नहीं यार, डैमेज नहीं आया, मैंने बचा ली। लेकिन मेरे पैर पे जो ना एकदम बहुत प्रेशर आया था भाई। कोई भी बाइक चलाता होगा, अगर कभी भी उससे बाइक झुकती होगी तो भाई उसे आइडिया ज़रूर होगा गाइस कि अगर बाइक किसी भी साइड झुक जाए ना तो प्रेशर बहुत आता है। ये तो अपनी KTM है, और बाकी अपना जो बुलेट मैंने चला रहा था ना 350 क्लासिक, भाई जब वो एक दो बार झुकी है, क्योंकि उसमें अक्सर जो लोग चलाते होंगे बुलेट उनको ये आइडिया होगा, जैसे कभी बाइक के गियर डालते हैं ना तो वो कभी उतारने या चढ़ाने में कभी न्यूट्रल हो जाती है। हम लोग ये समझते हैं कि भाई बाइक में गियर डला हुआ है और आगे बढ़ने वाली है, तो हम लोग एक्सीलेटर देते हैं अपने पैर ऊपर रख के, और बाइक आगे बढ़ती नहीं है। वो जो प्रेशर आता है वो बहुत गंदा प्रेशर आता है, वो भी मैं बहुत बार झेल चुका हूँ, मतलब कई बार लिटरली बच चुका हूँ। देखो लेफ्ट साइड झुकती है बाइक तो इतना नहीं लगता, लेकिन राइट साइड जब झुक जाती है ना और कोई पीछे बैठा हो तो बहुत मतलब बहुत सीरियसली तरीके से उसे रोकना चाहिए बाइक को गिरने से। तो उसमें भी काफ़ी प्रेशर लग जाता है रोकने में, मतलब बहुत ही ज़्यादा एनर्जी आती है एकदम। सो गाइस, आज का मोटो व्लॉग अच्छा लगा हो तो दिल से एक लाइक मार देना और कमेंट कर देना हार्ट वाला। तो मैं और हमारी थंडर बीस्ट आप लोगों से जय हिंद करते हैं और मिलेंगे नेक्स्ट मोटो व्लॉग में।